हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको वीडियो इंस्टीट्यूट में। मेरा नाम मुकेश है। आज आप लोग को बताएंगे मेरे पास एक पैनासोनिक का टीवी आया हुआ है। तो मॉडल नंबर जूम करके दिखाइए। मॉडल नंबर आप देख लीजिए जूम करके। या हम आपको मॉडल में बता भी देते हैं। TR-24F200DX है, पैनासोनिक टीवी है। चलिए इसमें हम लाइन देकर दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए लाइट आ गया यहाँ पे इंडिकेटर, और ये वीडियो वाला कोड लगा लेते हैं। चलिए वीडियो वाला जो है वो कोड हम लगा लेते हैं पहले। ठीक है, देखिए वीडियो तो चल रहा है लेकिन कोई आवाज़ नहीं आ रही है। साउंड का प्रॉब्लम है इसमें, तो बने रहिए वीडियो में आपको दिखाते हैं। वैसे आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, अगर नहीं आ रहा है तो आप ये भी लगा कर आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम पेन ड्राइव लगा कर आपको चेक करके दिखाते हैं उससे आ रहा है पेन ड्राइव से या नहीं आ रहा है। तो सोर्स दबाएंगे, मीडिया पे जाकर देखिए कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो ऐसे भी आप चेक कर सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो में, आपको चला के दिखाते हैं। आपको ऑडियो ऐसी लगा के इसमें, जब इसमें आप चेक करना है पहले इसमें ख़राब है क्या, ये स्पीकर ख़राब है या फिर ऑडियो ऐसी मेरा ख़राब है। तो सबसे पहले आप टीवी की लाइन काट दीजिए, निकाल दिए केवल। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे रख के आप दोनों स्पीकर को चेक करना है आपको। ये आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, जब ये लगा हुआ है ना यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। देखिए अब दोनों बीप दे रहे हैं। अगर ऐसे बीप दे तो आपका स्पीकर सही है, स्पीकर दोनों सही है। जब दोनों स्पीकर सही है तो फिर ऑडियो ऐसी का प्रॉब्लम है। तो ऑडियो ऐसी लगाने के लिए आपको ऑडियो ऐसी देखिए, मेरे पास एक ये ऑडियो किट है, वो 5 वोल्ट का है। 24 वोल्ट का भी आता है, 19 वोल्ट का भी आता है, 12 वोल्ट का भी आता है। तो 12 वोल्ट वाला अगर 19 वोल्ट लगाते हैं ना तो उसमें होता है कि अगर आप सिग्नल खोज रहे हैं ना इसका ऑडियो का, तो आपको शॉर्ट हो जाता है। वो जब शॉर्ट हो जाएगा तो फिर वो आपको नया लगाना होगा। तो सबसे अच्छा यही होता है छोटा टीवी के लिए। तो चलिए इसको हम लगा कर दिखाते हैं। बने रहिए वीडियो में बस। तो हम आपको इंस्टॉल करके दिखाते हैं। और इसमें कनेक्शन क्या क्या देना है, हम तार पहले से ही जोड़ कर रखे हुए कि वीडियो बड़ा ना हो, ज़्यादा देर का वीडियो हो जाएगा। तो देखिए 5 वोल्ट और ग्राउंड इसमें देना है, और ये ऑडियो एल और ऑडियो आर देना है सिग्नल। ये 2 सिग्नल का है, और ये दोनों इसमें लाइन देना है, वोल्टेज देना है। और ये जो दो देख रहे हैं ना 4, ये स्पीकर का है। तो कोई दिक्कत नहीं है, बने रहिए वीडियो में। हम पहले कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो आप बोर्ड में आपको 5 वोल्ट लेना कहाँ से है, तो बोर्ड में अगर 5 वोल्ट अगर आपको सबसे अच्छा तरीका है लेने का, बोर्ड में सबसे अच्छा तरीका है आपको ये यूएसबी है। अब यूएसबी में आप कैसे पता कीजिए कितना में लिखा हुआ रहा था कितना में नहीं भी लिखा रहा था। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, जिसमें नहीं लिखा रहेगा उसमें आपको सिग्नल खोजने के लिए मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे रख के एक ग्राउंड पे देना है, एक पिन को ग्राउंड पे देकर, और जो 4 इसमें पिन दिया हुआ है। तो जब मैंने दोनों इस साइड और इस साइड वाले पिन को हम चेक करेंगे। जो ग्राउंड से बीप देगा वो ग्राउंड होगा, जो बीप नहीं देगा ग्राउंड से वो वीसीसी होगा। तो चलिए बने रहिए वीडियो में। देखिए ये ग्राउंड से बीप दे रहा है, ये नहीं दे रहा है। तो मेरा ये वीसीसी है, ये ग्राउंड है। तो चलिए 2 तार है, तो ये 2 तार में आपको ये वीसीसी है और ये ग्राउंड है। चलिए हम कनेक्ट करके दिखाते हैं वीसीसी ग्राउंड। बोर्ड हम इधर कर लेते हैं। ये वीसीसी है तो वीसीसी का आपको इस साइड कर देना है कनेक्ट। ये वीसीसी कनेक्ट हो गया। ये ग्राउंड है, तो ग्राउंड को भी हम यहाँ कनेक्ट कर दिया ग्राउंड को। बस 5 मिनट। देखिए ये ग्राउंड हो गया। ठीक है, जब ये हम 2 कनेक्शन कर लिए ना तो फिर बोर्ड को आप वापस इसमें टाइट कर दीजिए, कस दीजिए। हाँ, वापस लगा दीजिए ना बोर्ड को। अभी तो अब अच्छा रहेगा। बोर्ड स्टील बॉडी है ना, अगर कहीं उधर उधर होगा बॉडी में टच करेगा तो शॉर्ट हो जाएगा। बस बने रहिए वीडियो में। आपको भी ये बॉडी कसते पहले दिखा देते हैं। जब भी आप टीवी में लाइन दीजिएगा तब बोल्ट कस लीजिएगा, उसके बाद ही लाइन दीजिएगा, नहीं तो अगर बोर्ड शॉर्ट हो जाएगा।
चलिए 2 बोल्ट हम इसमें टाइट कर लिए, ठीक है। जब बोल्ट टाइट कर लिए तो यहाँ पे जो तार था वो मेरा वो तार यहाँ से क्या हुआ, टूट गया, ये 2 टूट गया, तो दोनों को हम वापस लगा लेंगे। चलिए इसको यहाँ पर हम कनेक्ट कर दिए और ये 2 तार को हमको फिर से दोबारा इसमें लगाना है। दो तार को लगाना था ना, दोनों तार को दिखाइए यहाँ पे थोड़ा जूम करके किस तार पर हम कनेक्ट कर रहे हैं। चलिए ये 2 हो गया। ये दोनों को ये सिग्नल लिया है ना, तो सिग्नल के लिए आपको एक पीएफ लेना है। पीएफ से करना कि आपको सिग्नल खोजना है, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो में, आपको हम दिखाते हैं सिग्नल खोज के। देखिए सबसे पहले तो इसको आप वापस इसमें कनेक्ट कर दीजिए। अब इसमें 2 तरीका होता है। पहला है, आपको हम पहले पेन ड्राइव लगा कर दिखाते हैं इसमें वीडियो चला के, उसके बाद पहले हम लाइन दे दीजिए। सॉरी, पहले तो स्पीकर का जो है वो स्पीकर का तार आप काट लीजिए ना, इसमें आपको स्पीकर का तार को कनेक्ट करना है ना। तो चलिए कटर की सहायता से हम इसको काट लिए, इसको निकाल दिए, कोई वैसे लगा दिया था। चलिए निकाल दिए इसको। निकालने के बाद इसको आप थोड़ा खींचना होगा, इसको अच्छे से कर लीजिए, कट लीजिए अच्छे से। कट करने के लिए बाद दोनों हो गए। ये है, इसको पहले आप क्या कीजिए, देखिए ये तो हो गया, लेकिन एक नहीं हो रहा, इसको भी आप थोड़ा अच्छे से करिए। और स्पीकर जब तार आप कहीं भी जोड़िएगा ना, इसमें माइनस प्लस ध्यान नहीं रखना होता स्पीकर में। तो इसको आप कनेक्ट कर चलिए, यहाँ कनेक्ट कर दिए। ये हो गया। अब इसको हमको कनेक्ट करना है ना, तो कनेक्ट करना हो जाएगा, अगर हम चेक करके दिखा देंगे। चलिए देखिए हो गया ये कनेक्ट, दोनों को कनेक्ट कर दिया। अब हमको करना क्या है, टीवी में लाइन देना है। क्यों होती है, क्योंकि ट्रांसफार्मर है ना, देखिए वहीं ज़्यादा आवाज़ करते हैं। इसको ट्रांसफार्मर में आपको चिपकाना है, ठीक है। कोई इसको दूसरा जगह पर चिपका नहीं है, इस आईसी के ऊपर चिपका दीजिए, यहाँ से आवाज़ नहीं करेगा। देखिए जब ये आप पकड़े रहिएगा ना, तो पकड़ता है ना, देखिए, ठीक है। 2 तरीका है इसमें, बन रही है वीडियो में। वैसे आवाज़ तो आ गया और स्पीकर सही है। चलिए अब चला कर दिखाते हैं। बन रही है वीडियो में, क्योंकि इसको हम पेन ड्राइव से पहले चलाए थे ना। पहले पेन ड्राइव से चलाए थे ना, तो इसके लिए हमको ये तार निकालना होगा। ये जो इसका IR सेंसर है, ये जब तक ये नहीं लगाइएगा कीपैड के लिए, तब तक वो टीवी आपका ऑन नहीं होगा। तो चलिए दिखाते हैं आपको हम। पहले तो ये भी कर लेंगे, देखिए
ये भी आ गया है, ये भी आ गया। तो चलिए हम वीडियो पहले प्ले कर लेते, कोई भी वीडियो प्ले कर लेते हैं। कोई भी वीडियो प्ले कर लेते, देखो वीडियो चल रहा है, साउंड अभी भी नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, वीडियो प्ले है ना, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, तो देखिए साउंड लाने के लिए दो तरीका है। यहाँ आप देखिए, जूम करके थोड़ा सा, एक तरीका है ये जो जा रहा है आप डायरेक्ट यहाँ जोड़ दीजिएगा तो साउंड आ जाएगा। देखिए देखिए ये तरीका है, ये डायरेक्ट, लेकिन ये गलत है। यहाँ से कीजिएगा ना तो आपको सिर्फ इससे चलेगा, ये भी से चलेगा, लेकिन इससे नहीं चलेगा। आपको नहीं HDMI से चलेगा, नहीं आपको पेन ड्राइव से चलेगा। यहाँ पर अगर आप कनेक्ट करते हैं तब तो सबसे अच्छा तरीका आपको सिग्नल खोजने के, जो भी IC है ऑडियो के लिए IC लगा होगा, उसका जो पिन होगा उस पिन पर सिग्नल आता रहता है। तो चलिए इसमें देखिए, इतना सारा पिन है, इसमें कनेक्ट करके दिखाते कहाँ पर सिग्नल आता है। देखिए जितना पिन है ना इसमें सारे पिन पे ये PF लगा के ही कीजिएगा, इससे कीजिएगा डायरेक्ट इस साइड से तो शॉर्ट हो जाएगा, फिर टीवी बंद हो जाएगा। चलिए देखिए नहीं आ रहा है, यहाँ पे क्लियर नहीं आ रहा है। और भी पिन पर आता होगा सिग्नल, देखिए यहाँ भी नहीं आ रहा है, यहाँ नहीं आ रहा है, खाली इस पे आ रहा है। देखिए इस पे भी नहीं आ रहा है, इस पे भी नहीं आ रहा है, यहाँ नहीं आ रहा है, यहाँ नहीं आ रहा है, यहाँ पे कम आ रहा है, यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है। तो आपको कनेक्ट करना कहाँ है, यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो मैंने ये वीडियो में हम इसको कनेक्ट करके दिखाते हैं। और यहाँ पे नहीं कीजिएगा, अगर इस पे करते हैं ना AV पे, तो डायरेक्ट आपको AV से ही आवाज़ आएगा, आपको TV से या फिर HDMI से नहीं चलेगा। अगर कस्टमर अगर कभी आपको पेन ड्राइव से अगर चला रहा है ना, तो फिर वो नहीं चलेगा आपका। तो आपको जब आप करते हैं तो थोड़ा अच्छा से करके दीजिएगा कि कस्टमर को दोनों चीज़ से आवाज़ आए। बस इसको करना क्या है, आपको ये जो पिन है ना, इस पिन पे आपको कनेक्ट कर देना है। बस दोनों को, एक को नहीं करना है, दोनों को कनेक्ट करना। चलिए हम दोनों कनेक्ट कर दिए। अब आपको हम लाइन देकर दिखाते हैं। इसमें दोनों कनेक्ट हो गया, देखिए अब आवाज़ आएगा, अच्छा क्लियर आवाज़ आएगा। ऑन होगा तब, ऑन हो गया TV, आ रहा क्लियर आवाज़। देखिए इसको चल रहा है, क्या है, क्लियर आवाज़ आ रहा है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपको तो लाइक कमेंट शेयर करें। अगर आपको रिपेयरिंग की जानकारी चाहिए तो V2Institute.com, सर्विस चाहिए तो V2Service.com। अगर आपको कोई भी LED LCD का पास है तो V2Pros.com पे जाकर आप सामान परचेज कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।